यहाँ पे बहुत लोग बिना टिकट घूमते हैं। एक्सक्यूज मी, टिकट दिखाइए अपना। क्यों आपको किसका टिकट है? मेरा जनरल। जनरल का है। तुम्हारा कौन सा है? एसी का है। एसी का? कौन सा एसी? एसी फर्स्ट एसी का है ना? फर्स्ट। ठीक है। तुम्हारा जनरल का है ना? नीचे बैठो। क्यों? नीचे बैठो, नीचे बैठो तुम। जनरल वाले नीचे बैठो, ठीक है। तुम यहाँ क्यों बैठे हो? अंदर सोफा रिक्लाइनर वाला पड़ा हुआ है, वहाँ पे जाके बैठो। चलो उठो उठो, वहाँ रिक्लाइनर सोफा पड़ा हुआ है एसी वाले रूम पे, वहीं बैठो जाके। चलो जाओ, ऐसा क्यों? चलो।